तो अब दिखेगा भाई, हाँ अब दिखेगा यहाँ से, देखिए भाई पानी। देखिए अभी कैसे ट्रेन अपनी कर्व ले रही है और अब दिखेगा भाई वाटरफॉल। चलिए आपको दिखाते हैं दूध सागर। वाटरफॉल क्या नजारा होने वाला है। भाई उधर आ गया, अभी उधर आ गया, मेरे को लग रहा है पहले उधर आएगा तब इधर आएगा। भाई वो नहीं है, सब्र कीजिए भाई सब्र कीजिए, अब आने वाला है दूध सागर वाटरफॉल। थोड़े ही देर में वाटरफॉल, वो भी भारत का सबसे प्रसिद्ध वाटरफॉल आपको दिखने वाला है। यहाँ से सबसे प्रसिद्ध सबसे बड़ा, उस तरफ से तो आ गया भाई। अब जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, साइड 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 साइड। ये देखिए, ओ माय गॉड गाइस, ये देखिए प्रकृति का ये अद्भुत नजारा, देखिए कितना खूबसूरत है दूध सागर वाटरफॉल। अब आएगा भाई उस तरफ ना, हाँ उस तरफ और खूबसूरत नजारा दिखेगा, बहुत बड़े लेवल पे आपको दिखाते हैं भाई, बहुत। देखिए उस तरफ ऊपर देखिए भाई, चलिए आप सामने से आपको दिखाते हैं। ये तो आपने दूर से देखा ना, अब आपको सामने से दिखाते हैं। और ये प्रकृति का खूबसूरत नजारा देखिए। हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ। ये देखो ये गाइस पानी आ गया पूरा लेंस में। अब दिखेगा भाई, आ गया वाटरफॉल। ये देखिए भाई पानी आ रहा है। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड। सामने देखिए दूध सागर झरना का बोर्ड और अपनी ट्रेन निकलती हुई दूध सागर वाटरफॉल से। भाई साहब पूरा पानी अपने चेहरे पे आ रहा था भाई, पूरा तो थोड़े दिखेगा। अरे भाई थोड़ा सा और दिख रहा है। बहुत मजा आया भाई, बहुत मजा आया, बहुत खूबसूरत नज़ारा, प्रकृति का ये खूबसूरत नज़ारा हमें सब दिन याद रहेगा भाई, जो मैंने अपनी आंखों से आज देखा। इस नज़ारा को देखने के लिए भाई हम मुंबई से आए हैं गोवा, तो गोवा से जा रहे हैं पुणे, पुणे से फिर मुझे मुंबई जाना पड़ेगा। तो आप लोगों को कैसा लगा भाई ये वाटरफॉल, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और ये देखिए भाई गोवा का मानसून कितना खतरनाक लेवल का है। ये देखिए भाई पहाड़ी, वाह क्या व्यू है गाइस। लग रहा है जैसे अभी हम लोग करजत लोनावाला के बीच में सफर कर रहे हैं घाटों के सेक्शन में। वैसे भी ये घाट का ही सेक्शन है। और यहाँ पे देखिए कितना ज्यादा भाई झरना, माय गॉड, एक से बढ़ के एक झरना। ये देखिए भाई, ये देखिए प्रकृति का अद्भुत नजारा, सामने से अपनी खुली आंखों से देखिए भाई।